एक ही लोकेशन पर 6 एसियों को सर्विस करना था। मेरा ज्यादा वीडियो सर्विस का ही क्यों है, क्योंकि टेक्निकल कामों पर मेरा ज्यादा फोकस सिर्फ काम पर रहता है। सर्विस के काम पर दिमाग तो लगाना नहीं रहता है, हाथ चलते रहता है और काम होते रहता है। सर्विस करने के बाद एक एसी से वाटर लीक होने लगा था, तो उसको भी सॉल्व कर देता हूँ। ये काम रेलवे कॉलोनी कोलाबा का था, तो इसको भी कंप्लीट करने के बाद मैं आ जाता हूँ एक एलजी के एसी को चेक करने। इस एसी का कूलिंग कॉइल पहले भी कई बार रिपेयर हो चुका है और वापस से उसी कॉइल में लीकेज है, तो इस बार इस कॉइल को रिपेयर नहीं करेंगे, इसको नया बनाकर लगाएंगे। ये कॉइल मुझे 2 दिन बाद बनकर मिलेगा, तो वापस जाकर इसको लगाना है।